हेलो फ्रेंड, सीबीएसई का टर्म 2 का एक क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर एग्जांपल 9। फाइंड द नेचर ऑफ रूट ऑफ द इक्वेशन क्वाड्रेटिक इक्वेशन 3x² - 4 रूट 3x + 4 = 0 इफ रियल रूट एग्जिस्ट देन फाइंड देम। करा ये इक्वेशन है, हमको इसका नेचर रूट बताना है। तो सॉल्यूशन में लिख लेते हैं 3x² - 4 रूट 3x + 4 = 0। तो हमारा ये तो जानवे करते हैं सर। ax² + bx + c = 0। तो x² के बगल में a है, मतलब हमारा ये a = 3 हो गया, प्लस x के बगल में माइनस b = -4 रूट 3 और c = +4 है, तो 4 हो गया हमारा। तो डिस्क्रिमिनांट वाला फार्मूला लगाएंगे, देन डिस्क्रिमिनांट तो d = होता है b² - 4ac। d = b² मतलब इसका स्क्वायर -4 रूट 3 का स्क्वायर -4 गुना a दिया है हमारा यहाँ पे 3 मल्टीप्लाई c हमारा दिया है 4। इसको सॉल्व करते हैं। माइनस का स्क्वायर प्लस हो गया और 4 का स्क्वायर तो 16 हो गया, और स्क्वायर ख़त्म तो रूट भी ख़त्म। मल्टीप्लाई 3 -4 × 3 × 4, तो इसका हमारा हो गया 48 माइनस इसका भी हो गया 48, प्लस माइनस ख़त्म, इसलिए हमारा d = 0। d = हमारा 0 आया, तो हम लिख सकते हैं as d = 0, मतलब as d = 0 then nature of roots are real and equal। अब चलते हैं now x = -b ± रूट d by 2a। x = -b, तो -b का वहाँ पे दिया हुआ था, b की जगह पे ये बैठा था ना, -4 रूट 3, उसके बाद प्लस डी का मान हमारा 0 निकला था, 0 बाय 2 मल्टीप्लाई ए का मान हमारा यहाँ पे 3 दिया, 3 हो गया। x = अब इसको सॉल्व करेंगे, ये हमारा हो जाएगा 4 रूट 3 + 0 बाय 2 × 3, हमारा ये 2 से ख़त्म हो गया, तो हमारा हो गया यहाँ पे x = 2 रूट 3 बाय 3, तो x = 2 बाय रूट x = 2 बाय रूट 3। हम लिख सकते हैं hence the roots of the quadratic equation are 2 by रूट 3 and
रियल एंड इक्वल। तो हमारा यही आंसर हो गया दोस्तों, एक्स का वैल्यू यही निकला। ये हमको बताना था, नहीं जरूर बताना था। तो वीडियो चलिए लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें।